अंदर सारा रबर का पैडिंग है, तो इसने इसको पकड़ लिया। अब ये देखो ये आराम से फिट हो चुकी है गन। गन को देखिए, मैं इसका चाहे स्टॉक फोल्ड करना चाहूँ, मैं ये देखो ये भी इसमें कर सकता हूँ, इसको खोल सकता हूँ, एंड इवन आपको एक फायर भी निकाल के दिखा देते हैं। देखो खाली है अभी, बहुत ही ज्यादा सही। एंड आप देखो, आप इसको डेकोरेशन में यूज करो, स्पोर्ट्स में यूज करो, हर चीज में आपके ये काम आएगी। मैनबली का एयर राइफल सैडल, बहुत ही ज्यादा सही। ये देखिए दोस्तों, सो